वेलकम लर्नर, आई एम डॉक्टर आशुतोष कुमार भट्ट, एसोसिएट प्रोफेसर, स्कूल ऑफ कंप्यूटर साइंस एंड आईटी, उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी हल्द्वानी। आई होप द टॉपिक डिस्कस टुडे विल डेफिनेटली बेनिफिट यू। सो विल डिस्कस अबाउट डिस्पैच। सो यू कैन सी इन दिस प्रोग्राम वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दिस प्रोग्राम इन लास्ट क्लास। सो इन दिस प्रोग्राम वी हैव ए फॉर्म विथ टू टेक्स्ट बॉक्सेस। So this is first text box and this is second text box, and its name is value 1 and the another text box name is value 2. So we have written here input type text name value 1, input type text name value 2. It means these are two text box, and these text box are under form tag. And we have third tool, that is button. So this is calculate button, and we have written here value calculate. It is its caption. Value tag will represent the caption, and name tag will represent the variable name of this button. And input type equals to submit. So we can write here submit also in case of button. We can write here button also, button bhi likh sakte hain, and same time we can write submit. So we have written here submit. As we click on this submit button, means this calculate button. So it will activate this action tag, and where we have written calculator.jsp. So it means it will execute when we will click on this calculate button. It will execute calculator.jsp program, and this program is written in same directory or in any other server, other web server. So we have to write the path of that server before this calculator.jsp. But in this case, in this program, we have stored the client program as well as server program in same directory. So, इसलिए हमने यहाँ पे इसमें path नहीं दिया है. If this program is stored on any other system, then we have to write the path of that system. And here we have written get method. So, get method, basically this get method in JSP, it will execute the get method of servlet. So in servlet we have do get and do put method. So when we invoke it from here, so it execute the get method of servlet. So the program of JSP is converted into servlet program. So yahan pe method get likha jata hai, method post bhi hoti hai. Agar get ke corresponding servlet mein do get hota hai, and post ke corresponding do post hota hai, do put hota hai. So do put is मोर सिक्योर देन गेट फंक्शन. तो इसको हम आगे और डिस्कस करेंगे. तो अब हम आते हैं नाउ द नेक्स्ट प्रोग्राम इज कैलकुलेटर डॉट जी एस पी. सो दिस प्रोग्राम इज हियर, एंड द अपर हाफ ऑफ दिस स्लाइड इज द रिजल्ट ऑफ द कैलकुलेटर डॉट जी एस पी, एंड दिस इज द प्रोग्राम. एंड इन दिस प्रोग्राम यू हैव टू नोटिस दिस लाइन एंड दिस लाइन. So we have written here request.get parameter value 1 and request.get parameter value 2. So value 1 and value 2 are two text boxes. You can see here value 1 and value 2 are text boxes. These two text boxes. So the value of these two text boxes will be transferred to calculator.jsp. So you can see here. So request.get, this is calculator.jsp, and we have written here request.get parameter. Means we are getting the parameter of value 1. So this is request, this is called implicit object. So in JSP we have number of implicit objects. Request is one of them. So jab hum client se server ki aur koi cheez bhejte hain to wo request object hota hai uska. By default ye request object ban jata hai jiske through hum usko values ko bhejte hain. To request dot value 1 and request dot value 2. So this will represent the client. मतलब ये request जो है ये client को represent करेगा, request.get parameter. और इन दोनों के बीच में हमने plus लिखा हुआ है, तो यानी कि हम text 1 की value को text 2 की value में add करेंगे. तो जब हम add करेंगे, so we have to convert the value into integer, because the nature of these text boxes is टाइप टेक्स और स्ट्रिंग. तो स्ट्रिंग या टेक्स को हमको कन्वर्ट करना होता है इंटीजर में. दैट्स वाई वी आर राइटिंग हियर इंटीजर डॉट पार्सिंट रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर वैल्यू 1 प्लस इंटीजर डॉट पार्सिंट रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर वैल्यू 2.
So we have written this line, and percentage equal, this will print the value of sum of these two number, means value 1 and value 2, sum of value 1 and value 2, it will print. So ye yahan pe message hai, percentage and double dash, this is the comment line, and we have written here 1 plus 1 equals to percentage equals to 1 plus 1 means 2. तो ये हमने इंडिकेट किया है 1 plus 1 equals to 2, इसी को जो टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू है, दिस इज ऑल्सो कमेंट लाइन एंड दिस इज द लाइन ऑफ HTML एंड द क्लोजिंग ऑफ बॉडी एंड क्लोजिंग ऑफ HTML. सो दिस इज HTML प्रोग्राम. सो यू कैन अंडरस्टैंड दिस प्रोग्राम बाई डूइंग प्रैक्टिकल. तो ज़्यादा इसको समझने के लिए आपको प्रैक्टिकल करना होगा. तो आपको क्या करना है कि यू हैव टू राइट दिस प्रोग्राम इन वेब एप्स. सो दिस इज फर्स्ट प्रोग्राम एंड इट्स नेम इज index calculator.html. ये HTML कोड है. देयर इज नो JSP स्टेटमेंट इन दिस प्रोग्राम. इसमें कहीं भी आपको मैंने रेड से मार्क किया है JSP के कोड को. तो यहाँ कोई भी रेड मार्क का कोड नहीं है, और कोई भी कोड JSP का अगर कोई कोड लिखते हैं तो हम परसेंटेज से स्टार्ट करते हैं, लेस देन एंड परसेंटेज. सो वी हैव नॉट गिवन हियर एनी JSP स्टेटमेंट. दिस इज कम्प्लीटली दिस इज HTML पेज एंड वी हैव फॉर्म इनसाइड दिस HTML पेज एंड वी आर राइटिंग हियर एक्शन टैग. मीन्स जब हम इसको सबमिट करेंगे तो दिस एक्शन विल एक्टिवेट एंड इट विल एग्जीक्यूट calculator.jsp. सो वी हैव टू फाइल, वन इज calculator.jsp एंड अनदर इज calculator.html. तो इनिशियल फाइल इज calculator.html एंड इट विल इनवोक calculator.jsp विच इज स्टोर्ड इन सेम डायरेक्टरी. अगर एक ही कंप्यूटर पर आपके लैपटॉप में है, सर्वर भी आपके लैपटॉप में है और क्लाइंट भी आपके लैपटॉप में है, तो वहाँ पे हमें ये डायरेक्ट एग्जीक्यूट हो जाएगा. और किसी और सिस्टम पे है तो कैलकुलेटर के पहले हमको उस सिस्टम का पाथ देना होगा. तो ये हमारा सेम सिस्टम में होगा और वेब एप्स के अंदर होता है ये. तो हम इसको जब लिखते हैं तो यहाँ पे हमने क्या लिखा हुआ है कि हमने लोकल होस्ट एग्जाम्पल डायरेक्टरी के अंदर JSP के अंदर calculator.html. तो इट मीन्स दिस एग्जाम्पल विल बी अंडर वेब एप्स. तो जनरली वेब एप्स के अंदर लिखते हैं, तो वेब एप्स के अंदर हमने JSP लिखा, उसके अंदर calculator.html ये फाइल बनी हुई है और इसको हम यहाँ पे रन करा रहे हैं. तो जब हम रन कराते हैं तो ये शो करता है यहाँ पे, तो ये आउटपुट हमको इस तरह से शो कर लेगा, इसमें डिस्प्ले करेगा. तो अगर किसी दूसरे सिस्टम पे है तो उस सिस्टम पे रखे हुए प्रोग्राम को रन करा करके हमें आउटपुट शो करेगा हमारे क्लाइंट मशीन पे. तो दिस इज द वन ऑफ द प्रोग्राम एंड नाउ सी द प्रोसेस हाउ टू एग्जीक्यूट द प्रोग्राम. अगर हम NetBeans, मैंने पहली लेक्चर में JSP के लेक्चर नंबर 2 पे आई हैव एक्सप्लेन यू हाउ टू एग्जीक्यूट द JSP प्रोग्राम इन अपाचे टॉमकैट, बट वी कैन एग्जीक्यूट JSP प्रोग्राम इन NetBeans ऑल्सो. सो वट अबाउट द लेटेस्ट वर्जन ऑफ NetBeans, यू हैव टू इंस्टॉल दैट वर्जन ऑन योर कंप्यूटर. सो वेन यू विल स्टार्ट द न्यू फाइल एंड देन यू हैव टू गो न्यू एंड हियर यू विल फाइंड JSP, सर्वलेट, जावा क्लास, कोई भी आप यहाँ पे सेलेक्ट करिए. अगर आपको सर्वलेट की कोडिंग करनी है तो सर्वलेट सेलेक्ट कर लीजिए, JSP कोडिंग करनी है देन यू हैव टू सेलेक्ट JSP. सो सपोज वी हैव सेलेक्टेड JSP, देन इन नेक्स्ट स्क्रीन विल बी लाइक दिस. हियर यू राइट, यहाँ पे आप अपना फाइल का नेम दे सकते हैं और प्रोजेक्ट नेम इज वेब एप 101, ये आपका प्रोजेक्ट नेम होगा. देन यू हैव टू फिनिश या नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे. इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे देन यू मूव ऑन नेक्स्ट स्क्रीन और फिनिश पे जा करके यू विल फाइंड दिस index.jsp. दिस इज द डिफॉल्ट पेज. तो ये पेज हमेशा आपको बना हुआ पेज मिलेगा एंड यू हैव दिस फॉर्म टैग. तो इनसाइड दिस फॉर्म टैग यू हैव टू राइट द JSP कोड. अगर सर्वलेट पे है तो यहाँ पे ये फॉर्म एक्शन माई सर्वलेट के प्रोग्राम को आप रन करा सकते हैं. यहाँ पे JSP से हम सर्वलेट की पोर्ट को रन करा सकते हैं. तो ये हमारा पेज बन के आ जाएगा. इसके अंदर जो भी स्टेटमेंट, जो भी अभी तक मैंने JSP के प्रोग्राम बनाए हैं, वो आप फॉर्म टैग के अंदर लिखें या फिर बॉडी टैग के अंदर. इसको डिलीट कर दीजिए, बॉडी टैग इनसाइड द बॉडी टैग यू विल राइट द JSP कोड एंड यू हैव टू एग्जीक्यूट दिस कोड. व्हेन यू विल एग्जीक्यूट द कोड अगेन यू विल हैव टू मूव द इन दिस फाइल एंड यू हैव टू राइट. आपने उसको सेलेक्ट किया, you can see in the previous slide. So you have to right mouse button, आपको क्लिक करना है, you have to click right mouse button
ऑन index.jsp, जैसे index.jsp पे ले जाएंगे वहाँ पर राइट माउस बटन क्लिक करेंगे, यहाँ रन पे जाएंगे, देन यू हैव रन ऑन सर्वर, तो आपको सेलेक्ट करना है रन ऑन सर्वर। तो जैसे ही आप, क्योंकि सर्वर पर रन कर रहे हैं, ये वेब सर्वर है जीएसपी आपका, तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे इट विल डिस्प्ले द आउटपुट। तो ये दिस इज द प्रोसेस इन नेटबीन्स। सो यू हैव नंबर ऑफ ऑप्शन, यू कैन यूज अपाची टॉमकैट, यू कैन यूज नेटबीन्स एंड अदर वेब सर्वर, नंबर ऑफ वेब सर्वर्स आर देयर। सो यू हैव टू सेलेक्ट एनी वन, किसी एक को सेलेक्ट करिए जो भी, जिस पे भी आप अपना सर्वर बना रहे हैं। तो ये आपका प्रोग्राम। नाउ आई एम गिविंग यू अनदर एग्जाम्पल, दिस इज सिंपल एंड इंटरेक्टिव जीएसपी प्रोग्राम, एंड इन दिस प्रोग्राम वी आर गिविंग सिंगल वैल्यू यूजर नेम। जैसे हम यूजर नेम और हर एक वेबसाइट हम स्टार्ट करते हैं, तो वी स्टार्ट बाई यूजर नेम एंड पासवर्ड, ऑलवेज वी इंटर यूजर नेम एंड पासवर्ड। सो इन दिस पेज वी आर एंटरिंग ओनली यूजर नेम। सो यू कैन सी इन दिस प्रोग्राम, द प्रोग्राम इज स्टार्टेड बाई HTML, देन हेड, देन टाइटल डेमो वन, एंड हेड इज क्लोज्ड हियर, बॉडी इज स्टार्टेड हियर, एंड वी हैव रिटन हियर हेडिंग 3 H3, प्लीज इंटर द यूजर नेम। दीज HTML टैग्स कैन बी, वी कैन राइट दीज HTML टैग्स इन अपर केस और एज वेल एज इन लोअर केस, देयर इज नो केस सेंसिटिव HTML को, है ना, HTML आपके केस सेंसिटिव नहीं है, तो इसलिए हमको जरूरी नहीं है कि हम इस स्मॉल लेटर में दें या कैपिटल लेटर में दें, इसके लिए हमें बॉदर नहीं करना है। तो फॉर्म वी हैव रिटन हियर फॉर्म, सो दिस इज द मेन प्रोग्राम, वी हैव रिटन हियर फॉर्म एक्शन इक्वल्स टू hello.jsp. सो इनसाइड जीएसपी डायरेक्टरी वी हैव hello.jsp फाइल स्टोर है, तो हम इसको रन कराएंगे जब हम यहाँ सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। सो वी हैव वन टेक्स्ट बॉक्स, यूजर नेम, वी विल राइट यूजर नेम इन टेक्स्ट बॉक्स, इनपुट टाइप टेक्स्ट, नेम इक्वल्स टू यूजर नेम, इट्स वेरिएबल नेम इज यूजर नेम, एंड द नेक्स्ट लाइन इज इनपुट टाइप सबमिट एंड वैल्यू सबमिट। तो इसको फॉर्म से यहाँ से स्टार्ट किया और फॉर्म को हमने क्लोज कर दिया। तो इस तरह से हमारा प्रोग्राम बनता है। तो ये है द फर्स्ट प्रोग्राम, ऑलवेज इन HTML और इन एनी वेब पेज, वेब सर्वर, वट एवर द सॉफ्टवेयर वी विल डिजाइन इन वेब, सो इट्स नेम विल बी इंडेक्स, सो इट इज index.html और index.jsp। सो सिंस index.html इज द डिफॉल्ट HTML नेम फॉर Tomcat, दैट you even don't need to specify the index.html in URL of URL address of the browser. तो इसलिए हम यहाँ पर डायरेक्ट हम लिखते हैं जैसे gmail.com/index.html नहीं लिखते हैं, तो ये बाई डिफॉल्ट समझ जाता है कि इट हैज़ टू रन ऑन index.html, है ना। और जैसे rediffmail.com लिखते हैं तो rediffmail.com/index.html नहीं लिखा जाता है, केवल rediffmail.com लिखा जाता है, द डोमेन विल ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट द इंडेक्स फाइल। तो एवरी वेबसाइट हैज इट्स फर्स्ट फाइल दैट इज index.html। सो दिस इज द प्रोग्राम वेयर वी हैव वन यूजर नेम एंड अनदर बटन। सो व्हेन वील प्रेस ऑन द बटन एक्शन विल बी, इन द एक्शन वी हैव रिटन दिस hello.jsp.jsp, इट विल एग्जीक्यूट hello.jsp.jsp फाइल। सो यू कैन सी दिस इज द आउटपुट ऑफ प्रीवियस फाइल। सो ये पहली फाइल है, इसका जो आउटपुट है वो यही है, ये है, ये ऐसे हमको दिखाई देगी। यूजर नेम देखिए यहाँ पे, यूजर नेम एंड सबमिट बटन, वी हैव वन यूजर नेम एंड वन सबमिट बटन। सो एंड दिस इज द हेडिंग, प्लीज एंटर द यूजर नेम, सो यू कैन सी द हेडिंग हियर, प्लीज एंटर द यूजर नेम, दिस इज हेडिंग, प्लीज एंटर द यूजर नेम, इट इज हेडिंग, एंड डेमो वन इज द टाइटल ऑफ दिस फाइल, यू कैन सी द टाइटल, डेमो वन इज द टाइटल, and but name of button is submit, so this is submit button, input type submit. So when we will click on submit, as we will click on submit, it will execute jsp file. So it is inside, this file is inside jsp directory. So you can see here, when you will click on this submit button, it will execute hello.jsp.jsp. So we have to go on hello.jsp. So this is hello.jsp file. Second, simple interactive jsp program, this is hello.jsp.jsp,
and is placed in the same directory as in index.html. So this is the output of index.html, and this is index.html. The name of this file is index.html, and hello.jsp will also be in the same directory. So HTML takes a string of a username from HTML form and submit a request hello.jsp as specified in the action attribute of the HTML form. For example, a user type spsu is in the form and pushes the submit button. जैसे हम इसको ये लिखते हैं और push करते हैं, so it will execute hello.jsp file, and this is hello.jsp, and the first line of this program at the rate page import java.util, because we are using here date function, so the date function are inside util package. And again we have written here %date is a predefined class and today is its variable, its object. So we have closed this line in the same line, %! Is closed here in the same line, and %@ also closed in the same line. क्योंकि हमारा एक ही line का page import है, इसलिए हमने यहाँ close कर दिया. एक ही line का declaration है, variable declaration, so we have closed here. Next line is the HTML line. Then we have given here hello message, and we are writing here request.getParameter username. So we have only one text box. So we will get the value of this text box by request.getParameter. So we will write here request.getParameter username. Its variable name is username. You can see here its variable name is username. Name equals to username. This is text box, input type text, and name equals to username. So we will write here request.getParameter username and hello, and then we will write username. तो ये हम प्रिंट करेंगे परसेंटेज इक्वल साइन दे करके, हमने सर्वर के थ्रू इसको प्रिंट कराया है, और डिस्प्ले क्लाइंट में ही होगा, सर्वर पर डिस्प्ले नहीं होगा. अगर सर्वर दिल्ली में रखा है और हम अपनी लोकेशन से उसको रन करा रहे हैं, तो वी विल नॉट गो दिल्ली टू सी द आउटपुट, है ना. आउटपुट देखने के लिए दिल्ली नहीं जाएंगे. सर्वर दिल्ली में रखा हुआ तो वहाँ उसकी मॉनिटर पर इट विल नॉट डिस्प्ले द आउटपुट. द आउटपुट विल बी डिस्प्लेड ऑन क्लाइंट्स विंडो. एवरीथिंग विल बी ऑन क्लाइंट एंड. सारी चीजें क्लाइंट के एंड पे होंगी, बट द प्रोग्राम इज स्टोर्ड ऑन सर्वर, जो सर्वर रिमोटली लोकेटेड है. आइदर इट मे बी इन दिल्ली और बॉम्बे और न्यूयॉर्क, कहीं भी हो सकता है सर्वर. वहां पे सर्वर प्रोग्राम, ये जो प्रोग्राम हम कह रहे हैं, दिस प्रोग्राम इज स्टोर्ड ऑन सर्वर, एंड दिस सर्वर मे बी रिमोटली इंस्टॉल्ड ना. तो ये जो है सेटेलाइट में भी हो सकता है सर्वर, आपका क्लाउड में हो सकता है, अंडर सी हो सकता है, किसी भी पोजिशन पर हो सकता है. सो वी आर इनवोकिंग द सर्वर प्रोग्राम, एंड सर्वर इज रनिंग इट्स प्रोग्राम, एंड आफ्टर रनिंग द प्रोग्राम इट विल डिस्प्ले द आउटपुट ऑन सेम क्लाइंट विंडो. जहाँ से रिक्वेस्ट गई है वहीं पर आउटपुट भी शो करेगा. तो दैट्स वाई वी हैव रिटन हियर request.getParameter. रिक्वेस्ट मीन्स जब हम अपलोड करते हैं यूजर नेम को, हम सर्वर तक भेजते हैं, और रिस्पॉन्स इसका अपोजिट होता है रिस्पॉन्स. रिस्पॉन्स में हमारा डिस्प्ले होता है, तो रिस्पॉन्स इज हिडन. हियर वी हैव रिटन हियर टुडे इज द ऑब्जेक्ट ऑफ न्यू डेट. सो करंट डेट इट विल डिस्प्ले द, इट विल स्टोर द करंट डेट ऑन टुडे वेरिएबल, एंड द टुडे वेरिएबल विल डिस्प्ले हियर. सो द आउटपुट विल बी डिस्प्लेड ऑन द क्लाइंट विंडो. तो परसेंटेज इक्वल टू इसको रिडायरेक्ट करता है सर, ये रन हो रहा है, ये स्टेटमेंट लिखा हुआ है सर्वर पे, और सर्वर रिमोटली लोकेटेड है, हमारी लोकेशन पे नहीं है, कहीं और है, सपोज न्यूयॉर्क में है, वहाँ पे इस स्टेटमेंट लिखा हुआ है, वहाँ पे ये स्टेटमेंट रन होगा, और परसेंटेज इक्वल टू इज विल रिडायरेक्ट दिस आउटपुट ऑन आवर सिस्टम, हमारे क्लाइंट के सिस्टम पे जहाँ से हम लिंक कर रहे हैं, तो हमको डिस्प्ले होगा. तो वी विल फाइंड दिस मैसेज हेलो spsu, दिस इज द नेम ऑफ यूजर, एंड टूडे डेट इज, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे टूडे, यहाँ पे जो मैसेज आ रहा है, ये यूजर नेम आपका आ गया, और आप इसका आउटपुट देख सकते हैं. टुडे डेट इज दिस थर्सडे अक्टूबर 15 दिस 2009. तो ये हमारा इस तरह से प्रोग्राम चलेगा. द पेज hello.jsp.jsp इज प्लेस इन दैट सेम डायरेक्टरी एज index.html. ऑल html टैग कैन बी प्लेस इन JSP पेज. तो JSP पेज के अंदर सारे HTML स्टेटमेंट टैग भी हम यूज करते हैं,
और ये जो है हेलो जीएसपी प्रोग्राम और इसका जो एचटीएमएल प्रोग्राम है दिस प्रोग्राम विल बी स्टोर्ड इन सेम डायरेक्टरी। अगर हम इसमें दो डिफरेंट डायरेक्टरी में होते हैं तो हमको यहाँ पर पाथ देना पड़ेगा, जिस जगह पे हेलो जीएसपी स्टोर है तो वो हमें पाथ देना पड़ेगा कि यहाँ पे सर्वर का नेम लिखना पड़ेगा, सर्वर नेम /gsp/hellogsp.gsp। तो यहाँ पे सर्वर का नेम दे करके उस सर्वर को हमको रूट करना होगा। सो दिस इज द प्रोग्राम ऑफ क्लाइंट सर्वर कनेक्टिविटी। सो दिस क्लाइंट सर्वर कनेक्टिविटी इज वेरी इंटरेस्टिंग। सो this is one more program of this today's lecture, this is the last program. So where we are writing here username and password. Now you can see again I am showing you the first program hai, you can see here in the first program, in this program we are giving text 1 and text 2, number 1 input, value 1 and value 2, and the calculate button will calculate the sum of these two numbers. So by this way we are getting the output. So we have another file calculator.jsp, and in this program now the next program where we are giving only username and submitting that username. तो हम यहाँ पे केवल यूजर नेम दे रहे हैं। जनरली क्या होता है हर वेबसाइट में यूजर नेम और पासवर्ड दोनों होते हैं, तो हमने एक ये डेमो प्रोग्राम दिया हुआ है। तो दिस इज क्लाइंट विंडो एंड इन क्लाइंट विंडो वी आर गिविंग यूजर नेम और सबमिट कर दे रहे हैं। जैसे ही सबमिट कर रहे हैं तो केवल ये टेस्ट प्रोग्राम है, डेमो प्रोग्राम है, और हम सर्वर के थ्रू इसको डिस्प्ले करा रहे हैं, एंड वी आर डिस्प्लेइंग दिस थ्रू सर्वर बट इट इज डिस्प्लेइंग ऑन आवर client window. And now the third program, this is also very interesting program where we are writing username and password. In the previous program we are entering only username, इसमें हम केवल username दे रहे हैं और submit कर रहे हैं, जबकि यहाँ पे in last program I am giving username and password, input type text name equals to username, its variable name is also username, and the second line input type text name equals to password, its username is password, and we have one submit button. When we will submit it, it will execute login.jsp. So this is login.html. we have two file, one is login.html and another file is login.jsp. तो दो फाइल हैं, एक फाइल login.html है और दूसरी फाइल login.jsp है। एज वी विल एग्जीक्यूट दिस login.html and we will press its submit button, then the action will activate and it will execute login.jsp, and we have written here method post. So post is more secure. अगर get होता तो यहाँ पे, तो जब हम जैसे हम redditmail.com लिखते हैं तो उसके आगे हमारा यूजरनेम और पासवर्ड भी डिस्प्ले होने लगता है, तो अगर हम पोस्ट देते हैं तो वो शो नहीं होगा वहाँ पे। पोस्ट इज मोर सिक्योर, तो और ज़्यादा सिक्योरिटी पे जाना है तो वी विल राइट हियर पोस्ट मेथड, और डिटेल में मैं इसको सर्वलेट के साथ इसको मैं एक्सप्लेन करूँगा। सो दिस इज login.jsp एंड दिस इज वैलिडेशन प्रोग्राम। दिस प्रोग्राम आई एम गिविंग दिस प्रोग्राम विथ फुल वैलिडेशन कि हम यूजर नेम और पासवर्ड जब हम देते हैं तो क्लाइंट साइड विंडो पे ही हमको ये कंप्लीट इसको वैलिडेट कर दे कि अगर एरर है यूजर नेम और पासवर्ड में तो ये हमको शो कर दें। आप देखते होंगे जब हम यूजर नेम नया यूजर क्रिएट करते हैं तो देर आर सम रिस्ट्रिक्शन फॉर क्रिएटिंग न्यू पासवर्ड। समटाइम्स सम वेबसाइट सम बैंकिंग साइट्स हैज सम स्पेसिफिक रूल्स लाइक दैट द पासवर्ड शुड बी 8 characters long, मोर देन 8 characters long और 10 characters long, इट शुड हैव वन कैपिटल लेटर, वन एटलीस्ट वन नंबर, एटलीस्ट वन कैप्स कैपिटल लेटर, एटलीस्ट वन स्पेशल केस स्पेशल लेटर, और तो इस तरह से हम बहुत सारी कंडीशंस होती हैं। तो वो कंडीशन कैसे बनती है मैं उस पर डिस्कस कर रहा हूँ। सो वी हैव गिवन हियर एक्शन login.jsp, सो वी विल गो ऑन login.jsp। तो login.jsp के अंदर हम जैसे कि HTML बॉडी, देन वी हैव रिटन हियर request.get parameter password। तो यूजर नेम देने में तो कोई ऐसा सिक्योरिटी प्रॉब्लम नहीं रहता है, बट पासवर्ड शुड बी मोर सिक्योर, क्योंकि पासवर्ड ही वो की है जिसके से आपका जो है आपका अकाउंट ओपन होगा। जैसे अगर हम बैंक की बात करें तो बैंक में जो भी हम ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, बैंक में हमारा
अकाउंट बहुत ज़्यादा सिक्योर रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा सेफ रहना चाहिए, उसको कोई भी हैक ना कर पाए। तो इसलिए इट शुड बी मोर सिक्योर। सो वी हैव टू डू इन प्रोग्रामिंग कि उसमें हम प्रोग्रामिंग प्रोविजन इस तरह से करें कि वो उसकी सिक्योरिटी लीक ना हो। हर लेवल पे हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है। सो देर आर डिफरेंट लेवल्स जिसमें हम उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं। जैसे प्रोग्राम के लेवल पे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में हम डेटा हाइडिंग करेंगे, या पासवर्ड हमारा प्रॉपर से प्रॉपरली बना हो, पासवर्ड शुड नॉट बी इजी, पासवर्ड शुड बी कॉम्प्लेक्स, और भी बहुत सारे फीचर्स हैं जिसके थ्रू हम इसको करते हैं। सो तो वी हैव रिटन हियर रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर पासवर्ड। तो हम पासवर्ड पे आ रहे हैं। तो हम वी हैव इन नेक्स्ट लाइन वी हैव गिवन हियर इफ वेरीफाई पॉलिसी पासवर्ड। अब हमने यहाँ पे क्या किया है, वी हैव रिटन हियर वेरीफाई पॉलिसी फंक्शन। तो हमने एक फंक्शन बनाया है जिसमें हम पासवर्ड को एज ए आर्गूमेंट, जो पासवर्ड हमने यहाँ पे इनपुट कराया है, एंड वी आर पासिंग एज ए आर्गूमेंट टू दिस वेरीफाई पॉलिसी फंक्शन। और अगर ये वेरीफाई पॉलिसी इज वैलिडेट दिस पासवर्ड, अगर ये वैलिडेट करता है कि पासवर्ड सही है, तो देन द प्रोग्राम विल गिव यू थैंक यू मैसेज, अदरवाइज एल्स इट विल गिव यू सॉरी मैसेज। तो अगर पासवर्ड सही नहीं दे रहे हैं आप उसके रूल के अकॉर्डिंग, उस वेबसाइट या उस बैंक के रूल के अकॉर्डिंग आप यू आर नॉट क्रिएटिंग द पासवर्ड, देन इट विल डिस्प्ले द मैसेज सॉरी। तो यहाँ पे दीज टू स्टेटमेंट, द फर्स्ट स्टेटमेंट एंड सेकेंड स्टेटमेंट आर द पार्ट ऑफ प्रोग्रामिंग, सो दे आर रिटन इन साइड percentage and then HTML code and then else it is the part of program. So the else is bracket close, else and bracket start. It is fixed under percentage and then H1 sorry, this is HTML tag, H1 is HTML tag and sorry message, and again we'll close this else by this curly bracket. So now we'll see this verify policy in next slide. तो अब ये verify policy, ये थोड़ा सा complex है, इसको समझना है आपको कि verify policy में हम क्या कर रहे हैं। तो in verify policy, see here, यहाँ पे दिया हुआ है verify policy. So in verify policy, we are passing the password as a argument. See here, we are passing password. जो password हमने get parameter से get किया था और वो इस text box में था, इस text box से हमने गेट पैरामीटर के थ्रू पासवर्ड को गेट किया एंड वी हैव स्टोर्ड इन ऑन सेम वेरिएबल, और उसी वेरिएबल को हम यहाँ पास कर रहे हैं वेरीफाई पॉलिसी में। सो सी इन दिस वेरीफाई पॉलिसी, वेरीफाई पॉलिसी द रिटर्न टाइप ऑफ वेरीफाई पॉलिसी इज बुलियन। क्यों है बुलियन, क्योंकि वी हैव यूज्ड हियर इफ कंडीशनल स्टेटमेंट। तो अगर ये वेरीफाई पॉलिसी ट्रू रिटर्न करता है, बुलियन वैल्यू बुलियन टाइप है, इसका मतलब ट्रू रिटर्न करेगा तो हम इसमें आएंगे, और फॉल्स रिटर्न करेगा तो एल्स में आएंगे। तो सी इन दिस स्टेटमेंट, सो वी हैव रिटन हियर बुलियन वेरीफाई पॉलिसी एंड स्ट्रिंग पासवर्ड, एंड इनसाइड दिस वेरीफाई पॉलिसी वी हैव टू मोर फंक्शन, वेरीफाई लेंथ एंड वेरीफाई डिजिट। तो हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं, वी आर चेकिंग हियर वेरीफाई लेंथ एंड वेरीफाई डिजिट। सो सपोज वी हैव गिवन द कंडीशन that password should be 8 character long and we have given another condition the password should be in only in digit. Suppose हमने ये दिया हुआ है तो verify digit, तो हमने अब ये function इस तरह से दिया हुआ है कि हमने यहाँ पे दो, और बीच में we have given here ampersand, double ampersand means logical and। इसका मतलब क्या है, अगर ये policy verify length, अगर length भी सही है जितनी हमने कंडीशन दी है और डिजिट भी और सारा पासवर्ड डिजिट में है, तो यानी कि दोनों कंडीशन अगर फुलफिल हो रही है देन इट विल रिटर्न ट्रू, अदरवाइज इट विल रिटर्न फॉल्स। अगर इनमें से एक फुलफिल हो रही है दूसरी फुलफिल नहीं हो रही है तो इट विल रिटर्न फॉल्स। इफ बोथ कंडीशन आर ट्रू, इफ बोथ फंक्शन आर रिटर्निंग ट्रू वैल्यू, द फर्स्ट फंक्शन वेरीफाई लेंथ एज वेल एज द वेरीफाई डिजिट, बोथ फंक्शन आर रिटर्निंग ट्रू वैल्यू, then it will return true, और ये true return करेगा तो इसका return type भी true है, boolean है, या फिर ये return या तो true return करेगा या फिर false return करेगा। तो अगर ये true return करता है तो फिर से देखिए, अगर ये true return करता है तो thank you message आ जाएगा। तो true कब return करेगा, जब हमारी length
जो हमने कंडीशन दी है, हमने कहा 8 कैरेक्टर लॉन्ग होनी चाहिए लेंथ, उतनी लेंथ का पासवर्ड है और साथ ही साथ पूरा पासवर्ड डिजिट में है, हमने ये कंडीशन दी हुई है, तो ट्रू रिटर्न करेगा, है ना। और कॉम्प्लेक्स जाएंगे तो जैसे आजकल पासवर्ड होते हैं कि हम कहते हैं जो जो कंडीशन है पासवर्ड की, जो बहुत अच्छा पासवर्ड है उसमें क्या हो, क्या देते हैं जो बैंक की जो पासवर्ड की कंडीशन होती है कि कैपिटल लेटर भी हो, स्मॉल लेटर भी हो और डिजिट्स भी होने चाहिए, स्पेशल करेक्टर भी होना चाहिए। जनरली पर्सन्स आर गिविंग देयर पासवर्ड विद द नेम ऑफ देयर डेट ऑफ बर्थ, विद द नेम ऑफ देयर देयर निक नेम एंड देयर स्पाउस नेम, या कुछ भी अपने बच्चे के नाम से उसमें पासवर्ड रख देते हैं, तो वो पासवर्ड गैस कर लिए जाते हैं हैकर्स के द्वारा। तो इसलिए इस तरह के सिंपल पासवर्ड ना हो, तो कंडीशन कंपनी जो है कंडीशन रखती है उसमें कि पासवर्ड इस तरह से होने चाहिए। तो इसलिए हम यहाँ पे जनरली ये रूल्स होते हैं। तो इसके लिए प्रोग्राम कैसे बनेगा ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ मेनली। तो नाउ सी द वेरीफाई लेंथ, दिस वेरीफाई लेंथ इज हियर एंड वेरीफाई डिजिट हियर इज हियर। तो ये दो फंक्शन है, वेरीफाई लेंथ, वेरीफाई डिजिट, एंड बोथ फंक्शन हैविंग वन आर्गुमेंट, पासवर्ड आर्गुमेंट। वही जो हमने यहाँ पास किया था वही सेम पासवर्ड इन दोनों जगह में चला गया, इन दोनों फंक्शन में। दीज आर सब फंक्शन ऑफ दिस मेन फंक्शन, तो इस फंक्शन के ये सब फंक्शन हो गए। और हमने वी हैव गिवन हियर वन फाइनल वेरिएबल, मीन्स कॉन्स्टेंट वेरिएबल। इन जावा इट इज कॉल्ड फाइनल, इन सी शार्प इट इज कॉल्ड कॉन्स्टेंट। सो फाइनल स्टैटिक इंटीजर मिनिमम पासवर्ड लेंथ इज 8। तो हमने यहाँ कंडीशन दी है कि हमारा पासवर्ड 8 कैरेक्टर लेंथ का होना चाहिए। तो अगर हम यहाँ पर लेंथ वेरीफाई लेंथ फंक्शन पर आते हैं, देन वी विल राइट हियर इफ पासवर्ड लेंथ लेस देन मिनिमम पासवर्ड लेंथ, मिनिमम पासवर्ड लेंथ, द वैल्यू ऑफ मिनिमम पासवर्ड लेंथ इज 8। सो इफ पासवर्ड लेंथ इज लेस देन 8 देन इट विल रिटर्न फॉल्स, अदरवाइज इट विल रिटर्न ट्रू। तो मिनिमम 8 कैरेक्टर का होना है, अगर उससे कम हुआ तो फॉल्स रिटर्न करेगा। अगर ये फॉल्स रिटर्न कर रहा है तो इन दोनों में से कोई भी फॉल्स रिटर्न करता है तो रिटर्न फॉल्स हो जाएगा, इसका मतलब सॉरी का मैसेज आ जाएगा। और वेरीफाई डिजिट में, नाउ द सेकंड फंक्शन इज वेरीफाई डिजिट, अगेन इट्स आर्गुमेंट इज स्ट्रिंग पासवर्ड। सो हियर वी आर राइटिंग दिस फॉर लूप फॉर इंटीजर आई इक्वल्स टू 0, आई लेस देन पासवर्ड डॉट लेंथ and i++. Suppose we have given the password of 12 character. So we will check each character by this loop. क्योंकि यहाँ पे password dot length कितना होगा, 12 होगा, 12 character के लिए है तो 12 होगा, 10 character के लिए है तो 10 होगा, तो ये 10 तक हर एक digit को check करेगा। So inside this for loop, if character is a digit, password char at 0. Initially it will be 0, next time it will be 1, then 2, then 3, then 4. So password dot character at 0, character at 1, character at 2, character at 3. So this way up to, agar 10 character ka hai, to up to 10 ye move karega. So it will find character is digit. Character is digit, agar ye digit find karta hai. To last tak agar ye digit find karta hai, to yahan pe kya hoga, har baar ye true return karega. और अगर फॉर लूप पे ट्रू रिटर्न नहीं कर रहा है तो फाइनली इट विल बी रिटर्न फॉल्स, वेरीफाई डिजिट। सो दिस इज टू फंक्शन एंड दीज टू फंक्शन विल एग्जीक्यूटेड हियर इन वेरीफाई पॉलिसी। सो दिस इज लॉगिन डॉट जीएसपी फॉर वैलिडेशन फॉर दिस प्रोग्राम विल बी कंप्लीटली वैलिडेट द यूजर नेम एंड पासवर्ड। तो इन दिस केस यूजर नेम ओनली, तो यहाँ पर ये यूजर नेम को वैलिडेट करेगा। सो व्हेन वी स्टार्ट एनी वेबसाइट, सो द फर्स्ट फंक्शन इज फर्स्ट प्रोग्राम या और फर्स्ट पेज इज लॉगिन पेज, तो उसको मैंने आपको यहाँ पे इस एग्जांपल में दिया हुआ है। तो आगे हम डेटाबेस कनेक्टिविटी नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट द डेटाबेस कनेक्टिविटी एंड देन वी विल डिस्कस अबाउट जावा बेस। सो थैंक यू वेरी मच।